अस्सलाम फ्रेंड्स, आज आए हैं कुत्तों को रोटी डालने। रोटी और छिछड़े वगैरह सिरियाँ तो आपको दिखाते हैं। आज आपको कुत्ते दिखाते हैं अपने। ये कुत्ता अपना जैकी, वो कुत्ती बोले एक ये कुत्ती चल चल, ये कुत्ता और इनको खुराक डाली है। कुत्ते को तो डाल दी है, कुत्ती रह गई है तो डालते हैं। ये कुत्ती ये बड़ी शैतान है। आपको मुर्गियों का शौक कराते हैं। सील मुर्गियाँ रखी हैं, मुर्गे ये मुर्गा चेक करें। ये मुर्गा चेक करें। साल मुर्गियाँ चेक कराते हैं। और ये आपने पिछले ब्लॉग में देखा होगा, जो आपको कहा था अभी कुत्ती जख्मी होगी, वो ये कान से है। अब तो बिल्कुल ठीक हो गया। ये कान उसकी वजह से गिर भी गया इसका। और ये कुत्ता है जो हमारे साथ जाता है बकरियों की और गायों की। और ये खाली लोफरी के लिए, इसका कोई काम नहीं है, खाली वैसे खाना पीना बस। इसकी इसलिए सेहत ऐसे है। गर्मी आज बहुत ज़्यादा है, चेक करें के बाद। ये पूरा जोड़ा मुर्गियों का। अभी तो काफ़ी सारी मुर्गियाँ चूज़े हैं, तो सारे इधर उधर निकले हैं। कोई किधर छुपा है, कोई किधर। तो साथ वाली हवेली में छलांग मार जाते हैं, देखते हैं वहाँ तो नहीं है, यहाँ भी नहीं है। घर के होंगे तो वो भी आपको दिखाते हैं। तो अब घर की तरफ जा रहा हूँ, तो आपको दिखाता हूँ। फिर घर जाके बिल्लियाँ भी वो आपको दिखाते हैं। ये रास्ता है, इस इलाके में रास्ता ऐसे लेते हैं। आप रास्ते कच्चा रास्ता, एक हाथ से चलाना भी बड़ा मुश्किल है। ये मेन रोड आ गई, ये हमारे घर की मेन रोड आ गई। ये मेरा मेमा बगरोटा, ये बिल्कुल छोटा सा था, इसकी माँ मर गई, उसकी वजह से कमज़ोर रह गया। ऐर नस्ल का पूरा। और ये वैसे पल रहा है घर में, ये जो खुराक मिल गई। बिल्ली ने बच्चे दिए हमारे घर, तो पता नहीं सारे छुपे हैं इधर उधर, तो वापस शो कराते हैं। तो अब जा रहे हैं हम अपने गांव की तरफ। आगे थोड़ा सा दिखा के फिर ब्लैक करते हैं एंड। तो ये देखें हमारी बॉडी,
माशाल्लाह हमारे अपनी है। लोग बैठते हैं, आराम करते हैं, हाजिरी वगैरह वापस। देखिए रास्ता प्यारे, देखिए हमने जहाज मारे हमारा गाँव है और वो हमारा पंचर हो गया। डेरे के पास हम पहुंच गए हैं। कल डेरे की चुनाई होगी, दीवारें हम चढ़ाएंगे। ठीक है गाइस, तो आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मिलेंगे।